तो हेलो गाइस, आज इस वीडियो में बात करेंगे एस्कोरिल डी प्लस के सिरप के बारे में। एस्कोरिल डी प्लस सिरप का क्या वर्क है, इसका क्या साइड इफेक्ट है, क्या बेनिफिट है। तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरे लास्ट तक जरूर देखना होगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। जो खांसी सर्दी बुखार से परेशान को साथ ही जरूर इस वीडियो को शेयर कर देंगे। एस्कोरिल डी प्लस का काम है कि अगर किसी व्यक्ति को सूखा खांसी है और कंटिन्यू खांस रहे हैं तो उस स्थिति में आप एस्कोरिल डी प्लस को सेवन कर सकते हैं। एस्कोरिल डी प्लस के कंपोजिशन का बात करते हैं तो इसमें डेक्सामेथाफॉर्मिक, हाइड्रोक्लोरोमाइन, फिलेनोमाइन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोमाइन मेंटेड सिरप होता है, जो कि किसी भी व्यक्ति को ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छा दवा होता है। और इसका एक और खासियत बात है कि अगर किसी व्यक्ति को शुगर है तो ये बिल्कुल शुगर फ्री आता है। ये शुगर वाले पेशेंट भी इसको यूज कर सकते हैं और नॉर्मल पेशेंट भी इसको यूज कर सकते हैं। किसी भी व्यक्ति को अगर एंटी एलर्जी के साथ खांसी हो गया है तो उसमें भी इसका बहुत ही अच्छा वर्क होता है। इससे कंपोजिशन में बात करते हैं तो इसमें डेक्सामेथाफॉर्मिक हाइड्रोक्लोराइड 10 mg होता है, फेनाइल हाइड्रोक्लोराइड में 5 mg होता है, क्लोरोमाइन मेंटेड 2 mg होता है, जो कि इसके कंपोजिशन के हिसाब से ये सूखा खांसी में बहुत ही अच्छा वर्क करता है। जिस व्यक्ति को सूखा खांसी है तो ये दवा का सेवन करने के बाद उनको कफ को रिलीज करके ये बाहर निकाल देगा। एस्कोरिल डी प्लस को मैन्युफैक्चर ग्लेनमार्क कंपनी के द्वारा किया जाता है, कि जो कि ग्लेनमार्क इंडिया की बहुत बड़ी सुपीरियर कंपनी है और इसके बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं। इसका 100 ml का प्राइस आपको 154 रुपये 50 पैसा में मिलेगा, जो कि किसी मेडिकल स्टोर पे बिल्कुल आसानी के साथ मिल जाएगा। आप वहां से लेकर अपने ड्राई कफ को या एंटी एलर्जी से हुए खांसी को बिल्कुल जड़ से खत्म कर सकते हैं। इसी तरह की नॉलेजफुल जानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, दोस्तों में शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय दोस्तों।